किस्त 26 जनवरी को हर हाल में उनके खाते में चली जानी चाहिए, जिससे कोई भी विद्यालय किसी भी अनुसूचित जाति, जनजाति या पिछड़ी जाति के किसी भी छात्र छात्रा को परेशान न कर सके। और इस वर्ष से इस व्यवस्था को युद्ध स्तर पर हम लोगों ने लागू करने का कार्य किया है। भाइयों बहनों, बहुत सारे ऐसे कार्य प्रदेश के अंदर इस दौरान हम लोगों ने किए हैं। आपने देखा होगा, लोग तमाम जिनके पास कोई कार्य नहीं, वे अफवाह फैलाते हैं।